हैं, आप भी ले सकते हैं कुछ इस तरह का साउंड इफेक्ट सुन रहे हो ना जो यूट्यूब में आप देते हो। सुनो, एक बात बतानी है, ठीक है? आपको जो यूट्यूब है, यूट्यूब ओपन कर लो, यहाँ पे देखिए प्ले करते हैं। साउंड इफेक्ट सुन रहे हो ना जो यूट्यूब में आप देते हो। क्या हो गया? और स्लैप कुछ चाटा खाता है ना, तो ये सब आपको ये साउंड इफेक्ट वगैरह आपको डाउनलोड करना है तो आपको सबसे पहले करना क्या है, यहाँ पे तो हम बैक कर लेते हैं। यूट्यूब में तो बिल्कुल भी डाउनलोड नहीं करना है, ठीक है? आप डाउनलोड करोगे तो आपका कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा, वीडियो कुछ भी काम का नहीं है। सबसे पहले आपको जाना कहाँ पर, यहाँ पे ओपन कर लेना, आपका तो कोई भी क्रोम ओपन कर लेना, ठीक है? यहाँ पे आपको टाइपिंग करना है, क्या नहीं पता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, हम बताते हैं। यहाँ पर डाउनलोड करना है SOUND साउंड बटन, ठीक है? यहाँ पे आपको डाउनलोड करके इसको ओपन कर लेना। यहाँ पे आप डेस्कटॉप मोड कर लीजिए। यहाँ पे सबसे ऊपर जो आपको दिखा रहा है, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह से बहुत सारे बटन आ जाता है, ठीक है? आपको यहाँ पे एक प्ले भी कर सकते हैं, क्यों नहीं? क्या बोल रहा है क्या? जो आपको प्ले करना है तो ओपन कर लिया। यहाँ से आपको अगर अच्छा नहीं लगता तो सेम टू सेम है ये वाला, मेरे को तो मेरा फेवरेट है। यहाँ पे आपको जाइए, यहाँ पे दिखने में भी ये ऑसम दिख रहा है और यहाँ पे आपको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है? यहाँ पे बहुत सारे नया तरह का साउंड इफेक्ट वगैरह आ जाता है। कार्टून का भी जो साउंड है वो आ जाता है। ये मतलब आपको अगर डाउनलोड करना है ना, आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे डाउनलोड MP3 का जो आ जाता है, यहाँ पे आपको डाउनलोड हो जाता है, ठीक है? और यहाँ पे देखिए और एक चीज़ है, यहाँ पे आपको सर्च करना है ना, कोई भी कौन सा स्लैप का हो गया, ठीक है? देखिए सर्च कर लेते हैं स्लैप, डाउनलोड करना है। कोई आप कुछ साउंड इफेक्ट के बारे में पता है तो आप उसको सर्च कर सकते हैं और यहाँ पे प्ले कर सकते हैं। प्ले करने के डाउनलोड कर सकते, चाटा तो लगा जोर से, ठीक है? बहुत सारे साउंड इफेक्ट यहाँ पे आ जाते हैं। और एक चीज़ है, ये भी डाउनलोड कर ले। ओके, आप इस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं और इस तरह से हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। भाई मेहनत से थोड़ा यूट्यूब वीडियो बना रहे हैं, आप सब्सक्राइब नहीं करोगे तो भाई थोड़ा अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है? मोटिवेशन नहीं मिलता। तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय जगन्नाथ।